इस लड़की को लड़के के द्वारा पकड़ लिया जाता है। यह इसका टोपी हटाकर कहती है कि मुझे पता था तुम्हारी असलियत क्या है। इसके बाद यह इस लड़की को जान से मारने की धमकी देता है और कहता है कि आज के बाद मेरे सामने कभी मत आना, और चुपचाप यहाँ से चला जाता है। कुछ समय बाद लड़की अस्पताल में होती है कि अचानक एक लड़का यहाँ पर आता है। इन लोगों में बातचीत होने लग जाती है और लड़की उसे सारी कहानी बताती है। दरअसल लड़की को एक एजेंट बनाकर पार्टी में भेजा गया था। वहाँ पर शादी हो रही होती है। तभी एक लड़का व्हीलचेयर वाले लड़के से लड़ाई करने लगता है और उसे व्हीलचेयर से नीचे गिरा देता है। इतने में लड़की यहाँ पर आकर कहती है कि मुझे तुम लोगों की सच्चाई के बारे में पता चल चुका है। कहानी में आगे रोमांचक मोड़ आएगा। देखने के लिए सब्सक्राइब करें।